हेलो दोस्तों, स्वागत है आप सभी को आपके अपने यूट्यूब चैनल पर। और आज हम लोग पढ़ेंगे रिमाइंडर थ्योरम। और ये रिमाइंडर थ्योरम का छठा वीडियो। जिन्होंने इससे पहले वाला वीडियो नहीं देखा है वो प्ले लिस्ट में जाके हर वीडियो देख सकते हैं, ठीक है। और जिन्होंने अभी तक इस चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो इस चैनल को सब्सक्राइब कीजिए ताकि हर एक वीडियो का नोटिफिकेशन आपको मिलती रहे। चलिए, जैसे कि हम लोग वीडियो नंबर 5 में पढ़े थे साइक्लिसिटी रिमाइंडर थ्योरम ना। वीडियो नंबर 5 में पढ़ते साइक्लिसिटी रिमाइंडर थ्योरम। जिन्होंने साइक्लिसिटी रिमाइंडर थ्योरम नहीं पढ़ा है समझिए कि उसका रिमाइंडर थ्योरम अधूरा है। साइक्लिसिटी रिमाइंडर थ्योरम के लिए मेन जड़ है, ठीक है। इसलिए आप लोगों को साइक्लिसिटी रिमाइंडर थ्योरम का पकड़ अच्छी तरह से होना चाहिए, ठीक है। चलिए हम वहीं से आज स्टार्ट करते हैं, समझें। साइक्लिसिटी रिमाइंडर थ्योरम होता था क्या होता है साइक्लिसिटी रिमाइंडर थ्योरम? साइक्लिसिटी रिमाइंडर थ्योरम का कहना है कि किसी न किसी पावर पर जो है, मान लीजिए हम किसी संख्या से जब भाग देते हैं तो उसका जो पावर रहता है, मान लीजिए जैसे कि ये है x पर पावर y डिवाइड बाय n। अगर n से हम लोग डिवाइड करते हैं तो किसी न किसी पावर पर जो है, किसी न किसी पावर पर साइकिल रिपीट होना स्टार्ट होता है। रिपीट कैसे होता है? जैसे कि रिमाइंडर 1 आ गया, रिमाइंडर 1 आने पर, शेषफल 1 आने पर फिर से वही रिपीट होना स्टार्ट हो जाता है, साइकिल रिपीट होना स्टार्ट हो जाता है। उसी को टोसेंट रिमाइंडर थ्योरम कहा जाता है ना। टोसेंट रिमाइंडर थ्योरम क्या है कि किसी न किसी पावर पर जो है, किसी न किसी पावर पर साइकिल रिपीट होना स्टार्ट होता है। साइकिल रिपीट कब होता है? जब रिमाइंडर 1 आता है। रिमाइंडर 1 आ जाता है तो फिर से वही शेषफल रिपीट होना स्टार्ट हो जाता है। उसी को साइकिल या टोसेंट रिमाइंडर थ्योरम कहते हैं, क्योंकि साइकिल पूरा हो गया, साइकिल पूरा हो जाने के बाद फिर से वही रिमाइंडर रिपीट होना स्टार्ट हो जाता है। जैसे कि x पर पावर y है, x पर पावर y है, हम लोग n से डिवाइड देते हैं तो कैसे पता करते हैं कि कितना पावर पर जो साइकिल रिपीट होता है, कितना पावर पर साइकिल रिपीट होता है। इसको हम लोग कैसे निकालते हैं? तो टोसेंट निकालते हैं इसका। जिस संख्या से हम लोग भाग देते हैं उस संख्या का टोसेंट निकालते हैं, और जो इसका टोसेंट आता है समझते हैं कि उतना पर ही पावर पर रिपीट होना स्टार्ट होता है ना। चलिए हम लोग निकालते हैं इसका टोसेंट। टोसेंट क्यों निकालते हैं? टोसेंट इसलिए निकालते हैं ताकि हमको पता चले कि कितना पावर पर जो है कितना पावर पर साइकिल रिपीट होना स्टार्ट होता है ना। कितना पावर पर साइकिल रिपीट होना शुरू होता है, वही हम लोग टोसेंट के माध्यम से जानते हैं। चलिए टोसेंट निकालते हैं। टोसेंट निकालने का तरीका क्या होता है? इसको हम लोग प्राइम फैक्टर में तोड़ते हैं। जिस संख्या से हम लोग भाग देते हैं, जिस संख्या से हम लोग भाग देते हैं उसको हम प्राइम फैक्टर में तोड़ते हैं। मान लीजिए इसको प्राइम फैक्टर में हम लोग तोड़े तो आया a इंटू बी इंटू सी। मान लीजिए कुछ पावर है, p है, q है, r है, ठीक है ना। मान लीजिए ये प्राइम फैक्टर में तोड़े, ये आ गया। इसका टोसेंट हम लोग कैसे निकालते हैं? टोसेंट का पहचान क्या होता था? टोसेंट ऑफ n ना। आप लोग ध्यान से समझिएगा, ठीक है ना। उसके बाद आपको रिमाइंडर अच्छी तरह से समझ में आएगा, यानी कि शेषफल परिमेय तभी आप अच्छी तरह से समझ पाइएगा, नहीं तो एग्जाम में क्वेश्चन छोड़ के आ जाइएगा। टोसेंट ऑफ n कैसे निकालते थे? n ऑफ हम लोग को पावर से कोई मतलब नहीं है, पावर से कोई मतलब नहीं है, बेस का प्रयोग करते हैं। तो n इंटू 1 माइनस बेस क्या है? 1 बाय a इंटू 1 माइनस बेस इसका क्या है? b है, 1 बाय b इंटू 1 माइनस बेस क्या है? c है, 1 बाय c। इसको हम लोग सॉल्व करते हैं। जो इसका टोसेंट निकलता है हम लोग समझते हैं कि उतने बार पावर जो है रिपीट होना स्टार्ट हो जाता है। मान लीजिए एक एग्जाम्पल के थ्रू, अच्छा ठीक है, प्राइम नंबर हम लोग क्या करते हैं? प्राइम नंबर में चलिए एक एग्जांपल ले लेते हैं। मान लीजिए x पर पावर y है, x पर पावर y है, उसको 20 से डिवाइड देंगे तो इसका रिमाइंडर मतलब पावर किस पावर पर जो है साइकिल रिपीट होना स्टार्ट होगा। अगर 20 से हम लोग इसको डिवाइड देंगे तो किस पावर पर साइकिल रिपीट होना स्टार्ट होगा? तो हम लोग क्या निकालते हैं? टोसेंट के माध्यम से हम लोग जानते हैं कि किस पावर पर जो है साइकिल रिपीट होना स्टार्ट होता है। किस माध्यम से जानते हैं? टोसेंट के माध्यम से। हम लोग जिस संख्या से भाग देते हैं उसका टोसेंट निकालते हैं, और जो टोसेंट आता है उतने पावर पर जो है साइकिल रिपीट होना स्टार्ट होता है। हम डिटेल वीडियो नंबर 5 में डिटेल पढ़ा चुके हैं, आप लोग नहीं देखे हैं तो वो देखिए, ठीक ना। मान लीजिए इसका हम लोग फैक्टर क्या निकालेंगे? इसका क्या निकालेंगे हम लोग? जिस संख्या से भाग देते हैं उससे हम लोग पहले क्या निकालते हैं? फैक्टर निकालते हैं, प्राइम फैक्टर। तो उसको प्राइम फैक्टर में तोड़ेंगे 20 को, तो 2 बार में 10, फिर 2 बार में 5 ना। तो क्या आया? 2 पर पावर 2 इंटू 5, 5 पर पावर 1, यही रहा प्राइम फैक्टर। तो 20 का प्राइम फैक्टर में हम लोग तोड़े तो क्या आया? 2 पर पावर 2 इंटू 5 पर पावर 1, प्राइम फैक्टर में इसको तोड़े तो इसका टोसेंट निकालेंगे। टोसेंट ऑफ 20 दिखाई पड़ रहा है ना। टोसेंट ऑफ 20
क्या n था, तो n की जगह पर क्या है 20, 20 इंटू 1/1 माइनस 1/2 ना, यही बेस लेते हैं हम लोग। पावर से हम लोग को कोई मतलब नहीं है, पावर से हम लोग को कोई मतलब नहीं है। अब यहाँ क्या बचा 5 है, बेस क्या है 5, 1/1 माइनस 1/5 ना, 1 माइनस 1/5। इसको जब हम लोग सॉल्व करेंगे तो 20 इंटू, इसको अगर सॉल्व करेंगे तो 1/2 आएगा, और इसको सॉल्व करेंगे 4/5 आएगा ना, 4/5 आएगा। तो 5 दूनी 10, 2 बार में कटा तो 4 दूना 8, यानी कि हर 8 पावर पर जो है इसका साइकिल रिपीट होना स्टार्ट होगा। इसका टोसेंट कहाँ आ गया, इसका टोसेंट 8 पर आ गया, इसका टोसेंट 8 पर आ गया, इसका टोसेंट निकाले 8 हो गया, यानी कि हर 8वां पावर पर जो है साइकिल रिपीट होना स्टार्ट होगा, हर 8वां पावर पर साइकिल रिपीट होना स्टार्ट होगा, यानी कि हर 8 पावर पर 1 आएगा, और 1 आके फिर से साइकिल रिपीट होना स्टार्ट हो जाएगा। टोसेंट के माध्यम से हम लोग जानते हैं कि कितना पावर पर रिपीट होना स्टार्ट होता है। इसको हम लोग 8 से भाग देंगे तो जो आएगा छोटा रिमाइंडर बच जाएगा, उससे हम लोग सॉल्व आराम से कर देते हैं, छोटा पावर बच जाता है तो सॉल्व क्वेश्चन को सॉल्व आसान से कर लेते हैं, ठीक ना। चलिए उम्मीद करते हैं कि आप लोग इतना कुछ समझ गए होंगे। मान लीजिए अगर प्राइम नंबर आता था तो हम लोग कैसे निकालते थे, जैसे कि एक्स पर पावर वाई, मान लीजिए ले लिया एक्स पर पावर वाई, और कोई नंबर प्राइम रहे, पी क्या है, पी प्राइम नंबर है, पी प्राइम नंबर है। मान लीजिए किसी संख्या को हम लोग प्राइम नंबर से भाग देते हैं तो उसका टोसेंट कहाँ पर घूमता है, देखिए टोसेंट हम लोग क्या निकालते हैं। मान लीजिए ये तो पी तो खुद ही प्राइम नंबर है, इसका तो फैक्टर प्राइम नंबर में फैक्टर तोड़ सकते हैं नहीं, क्योंकि प्राइम नंबर का फैक्टर नहीं होता। प्राइम नंबर किसको कहता है, जिसका फैक्टर कुछ नहीं होता है, सिर्फ 1 होता है और वो एक संख्या होता है। प्राइम नंबर उसको कहा जाता है जो कि खुद मतलब किसी संख्या से न कटे, खुद एक वही उसी संख्या से कटे जो संख्या है खुद और 1 से कटे, उसी को हम लोग प्राइम नंबर कहते हैं। तो इसका फैक्टर क्या होगा, सिर्फ पी ही, ये तो खुद प्राइम नंबर है, इसका फैक्टर कुछ नहीं होता। आप बोलिएगा 1 होगा, तो 1 प्राइम नंबर नहीं है, याद रखिएगा 1 प्राइम नंबर नहीं है, ठीक है। हम लोग प्राइम फैक्टर में इसको तोड़ेंगे तो इसका क्या होगा, प्राइम फैक्टर पी ही होगा, प्राइम फैक्टर उसका पी ही होगा। अब इसका हम लोग टोसेंट निकालेंगे, टोसेंट ऑफ पी ना, टोसेंट ऑफ पी, तो पी का टोसेंट क्या होगा, पी इंटू 1 माइनस 1/p ना, 1/p, पी 1 माइनस 1/p ना, इसका यही होता है प्राइम फैक्टर होती है टोसेंट निकालने के लिए। हम लोग इसका टोसेंट निकालेंगे तो टोसेंट कैसे निकालेंगे, p इंटू, इसको सॉल्व करेंगे p माइनस 1/p, p कटा तो बचा क्या, p माइनस 1, यानी कि हर प्राइम नंबर में टोसेंट जो है p माइनस 1 पर घूमेगा, टोसेंट p माइनस 1 पर होगा, यानी कि p माइनस 1 पर साइकिल ही घूमना स्टार्ट होगा। कब भी घूमना स्टार्ट होता है, p माइनस 1 पर साइकिल घूमना स्टार्ट होता है। मान लीजिए जैसे कि 3 पर पावर ले लेते हैं 54 ना, 3 पर पावर 54 को 5 से भाग देता है तो 5 प्राइम नंबर है, 5 प्राइम नंबर है। 5 का फैक्टर कुछ होता है कि नहीं होता, 5 का फैक्टर कुछ नहीं होता, 5 का फैक्टर सिर्फ 5 और 1 होता है, तो 1 प्राइम नंबर है ही नहीं है, और 5 प्राइम नंबर है ना, 5 का फैक्टर कुछ नहीं होता है, 5 एक प्राइम नंबर है। तो इसका टोसेंट कहाँ घूमेगा भैया, अगर ये प्राइम नंबर है तो इसका टोसेंट p माइनस 1 पर घूमेगा, p माइनस 1 पर इसका टोसेंट घूमेगा। तो इसका p माइनस 1 क्या होगा, 5 में घटा देंगे 4, इसका जो है रिपीट हर 4 पावर पर साइकिल रिपीट होना स्टार्ट होगा, हर 4 पावर पर जो है साइकिल रिपीट होना स्टार्ट होगा, हर 4 पावर पर रिमाइंडर 1 आएगा और फिर से साइकिल रिपीट होना स्टार्ट हो जाएगा, ठीक है। मान लीजिए इसको हम लोग 4 से भाग देंगे ना, 4 इसका टोसेंट 4 पर साइकिल रिपीट 4 पर हो रहा है, तो इसको हम लोग क्या करते हैं 4 से डिवाइड करते हैं। तो 4 से अगर भाग दीजिएगा तो 52 तक एग्जैक्ट डिवाइड हो रहा है ना, 52 तक एग्जैक्ट डिवाइड हो रहा है, बच रहा है क्या, 2 बच रहा है, तो 3 पर पावर 2 बचा, 3 पर पावर 2 बचा, समझ रहे हैं ना आप लोग, 3 पर पावर 2, तो 3 पर पावर 2 क्या होता है, 9 होता है, 9 5 से बड़ा हो गया, 9 क्या हो गया, 5 से बड़ा हो गया। और जब 5 से बड़ा हो जाता है तो फिर से भाग देते हैं, जिस भाजक से अगर शेषफल बड़ा हो जाए तो फिर से भाग देता है ना, अगर भाजक से शेषफल बड़ा हो जाता है तो फिर से भाग देता है, फिर से भाग देंगे इसको, अगर इसको फिर से भाग देंगे तो क्या आएगा, 9 को फिर से भाग देंगे, 9 हो जाएगा, 2 पर पावर 3 पर पावर 2 9 को 5 से भाग देंगे तो इसका रिमाइंडर 4 आएगा, इसका रिमाइंडर 4 आएगा। लेकिन और एक चीज़ आपको बता देते हैं कि टोसेंट यानी कि साइक्लिसिटी रिमाइंडर थ्योरम तभी अप्लाई होगा जबकि साइक्लिसिटी रिमाइंडर थ्योरम
कैंसिलेशन रिमाइंडर थ्योरम का प्रयोग ना हो। हम लोग देखेंगे इसमें कि कुछ कॉमन आ रहा है कि अगर कैंसिलेशन रिमाइंडर थ्योरम का प्रयोग होगा तो हम लोग पहले कैंसिलेशन रिमाइंडर थ्योरम का प्रयोग करेंगे, तभी टोर्शन रिमाइंडर थ्योरम का प्रयोग करेंगे। आप लोग याद रखिए, कैंसिलेशन रिमाइंडर थ्योरम का जब प्रयोग होगा तो पहले कैंसिलेशन रिमाइंडर थ्योरम का प्रयोग करेंगे, तभी साइक्लिसिटी रिमाइंडर थ्योरम का प्रयोग करेंगे। पहले क्वेश्चन को सॉल्व करते समय हम लोग एक बार चेक करेंगे कि कैंसिलेशन रिमाइंडर थ्योरम का प्रयोग होगा क्या, कैंसिलेशन रिमाइंडर थ्योरम का प्रयोग होगा क्या। कैंसिलेशन रिमाइंडर थ्योरम क्या कि हम लोग देखते हैं कि कोई कटने वाला रहता है तो काटते हैं, यानी कि दोनों में कुछ कॉमन है कि कॉमन रहता है तो हम लोग काटते हैं, उसी को कैंसिलेशन रिमाइंडर थ्योरम कहते हैं। और कैंसिलेशन रिमाइंडर थ्योरम का प्रयोग होगा तब हम लोग कैंसिलेशन रिमाइंडर थ्योरम का प्रयोग करके तब साइक्लिसिटी रिमाइंडर थ्योरम का प्रयोग करेंगे। ठीक है, चलिए और कुछ क्वेश्चन हम लोग ले लेते हैं। जैसे कि 3 पर पावर 40 है, 3 पर पावर क्या है 40 ना, चलिए 20 ले लेते हैं। इस क्वेश्चन बता चुके हैं, 3 पर पावर 20 समझाने के लिए बता रहे हैं, ठीक है ना, छोटा छोटा क्वेश्चन लेकर के समझाने के लिए। आप लोग क्वेश्चन को सॉल्व कीजिए, हर एक क्वेश्चन सॉल्व होगा। ठीक है, हम कॉन्सेप्ट को बता रहे हैं आप लोगों को। 3 पर पावर 20 को अगर 5 से डिवाइड देंगे, इसका टोसेंट कहाँ जाएगा, प्राइम नंबर है, 5 क्या है प्राइम नंबर, इसका टोसेंट 4 पर जाएगा ना, इसका टोसेंट 4 होगा, तो 4 होगा तो क्या, इसको हम लोग 4 से भाग देंगे, जो टोसेंट होता है उससे भाग देते हैं ना, उतने पावर पर जो है सेकंड रिपीट होना स्टार्ट होता है। तो जितना पावर पर सेकंड रिपीट होना स्टार्ट होता है, यानी कि 4 पर हर 4 पावर पर रिमाइंडर 1 आएगा, और 1 आने पर फिर से रिपीट होना स्टार्ट होता है ना। जब रिमाइंडर 1 आ जाए, हर पावर पर जब रिमाइंडर 1 आ जाता है, 1 आने पर फिर से साइकिल रिपीट होना स्टार्ट होता है। इसको हम लोग अगर भाग देंगे तो क्या हो गया, साइकिल पूरा हो गया, साइकिल का रिपीटेशन पूरा हो गया, साइकिल पूरा घूम गया इस पर, यानी कि कट गया तो साइकिल पूरा घूम गया। और साइकिल पूरा घूम जाने का मतलब क्या होता है, रिमाइंडर 1 आता है। साइकिल पूरा घूम जाने का मतलब रिमाइंडर 1 आता है। अगर 4 से भाग देंगे पूरा कट जाएगा, पूरा कटने का मतलब ये होता है कि साइकिल पूरा घूम चुका है, साइकिल पूरा एक बार रिपीट, मतलब साइकिल पूरा रिपीट कर चुका है और फिर रिपीट नहीं हुआ है। पूरा रिपीट होने का मतलब, पूरा चक्कर लगाने का मतलब होता है कि रिमाइंडर 1 आता है। जब पूरा कट जाए तो रिमाइंडर 1 होता है, ठीक ना। चलिए, उम्मीद करता है कि आप लोग समझ गए होंगे। चलते हैं दूसरा टाइप पर। मान लीजिए ये बड़ा नंबर आए तो हम लोग उसको कैसे सॉल्व करेंगे। नीचे वाला अगर बड़ा नंबर आता है तो हम लोग उसको कैसे सॉल्व करेंगे, आज हम लोग वो चीज़ जानेंगे, ठीक है ना। मान लीजिए 3 पर पावर 380, 3 पर पावर 380 डिवाइड बाई 143 से भाग देंगे, इसका रिमाइंडर क्या आएगा, तो ये बड़ा आ गया। इसका मान लीजिए हम लोग टोसेंट निकालेंगे, इसका टोसेंट क्या निकालेंगे, इसका प्राइम फैक्टर में तोड़ेंगे। तो 143 को प्राइम फैक्टर में तोड़िएगा तो 11 गुना 13 होता है। प्राइम फैक्टर में तो आपको प्राइम फैक्टर में तोड़ने में सिखाएंगे, सीख जाइएगा, ठीक है ना, अगला मतलब सिखाएंगे अभी, ठीक है। तो इसका क्या होता है, 11 गुना 13 होता है। प्राइम नंबर में तोड़ना क्या, आप लोग को थोड़ा ये सब ऐसा क्वेश्चन पूछता नहीं, अगर पूछेगा तो प्राइम नंबर में फैक्टर तोड़ के देता है, मतलब गुणनखंड में तोड़ के दे देता है, ठीक है। चलिए, इसका हम लोग टोसेंट अगर निकालेंगे, 143 का टोसेंट निकालेंगे, तो टोसेंट ऑफ 143 का टोसेंट निकालेंगे तो क्या होता है, 143 इंटू 1 माइनस 1 बाई 11 ना, 11 इंटू 1 माइनस 1 बाई 13। इसको अगर सॉल्व कीजिएगा तो 143 इंटू, इसको सॉल्व कीजिएगा 10 बाई 11 इंटू 12 बाई 13। ये तो पूरा कट गया ना, ये दोनों गुना कीजिएगा तो ये होगा, पूरा कट गया तो बचा क्या 120। इसका टोसेंट क्या होगा, 120 होगा। मतलब हर 120 पावर पर जो है साइकिल रिपीट होना स्टार्ट होगा। 120 पावर पर रिमाइंडर 1 आएगा, फिर से 1 आ जाने के बाद फिर से साइकिल रिपीट होना स्टार्ट होता है। मतलब साइकिल पूरा होने का मतलब होता है कि रिमाइंडर 1 आता है, साइकिल पूरा होने का मतलब होता है रिमाइंडर 1 आता है, यानी कि 120 पर साइकिल इसका रिपीट पूरा होगा। 120 पावर पर जो है साइकिल रिपीट पूरा होगा। जब साइकिल रिपीट पूरा हो जाएगा तो रिमाइंडर 1 आएगा, ठीक ना। इसको अगर हम लोग मान लीजिए इसको सॉल्व भी करते हैं, ठीक ना। इसका टोसेंट क्या आ गया भैया, 120 टोसेंट आया इसका। तो इसको अगर हम लोग सॉल्व करेंगे तो इसको अगर भाग देंगे तो भाग दीजिए 120 से, तो बचता क्या 360 तक एग्जैक्ट डिवाइड हो रहा है, तो बचा क्या 20। 120 3 पर पावर 120 डिवाइड बाई 143। अब यही तो पावर बहुत बड़ा आ गया। फिर इसको हम लोग 3 पर पावर 20 किसी को याद है, नहीं है किसी को याद, शायद हो सकता है तो 3 पर पावर 5 तक हो सकता है, 5 तक 6 तक, 20 तक तो याद नहीं है। तो इसको सॉल्व करना क्या होता है, मुश्किल हो जाता है। तो इसी को हम लोग देखते ही कैसे सॉल्व करेंगे, ये चीज़ सीखेंगे, दूसरे टाइप पर सीखेंगे, ठीक है। चलिए, उसका नाम है चेनिस रिमाइंडर थ्योरम या फिर एलसीएम रिमाइंडर थ्योरम कहा जाता है। चलिए, अब उसी पर जाते हैं। इस तरह अगर क्वेश्चन आए तो इसको हम लोग कैसे आसानी से सॉल्व करेंगे, ठीक है। चलिए,
चलिए आज हम लोग पढ़ेंगे चेनिस रिमाइंडर थ्योरम या फिर एलसीएम रिमाइंडर थ्योरम भी कहा जाता है। ये 3 टाइप का होता है। ये कितना टाइप का होता है? 3 टाइप का। हम लोग तीनों टाइप पढ़ेंगे बारी बारी से करके, ठीक है। टाइप ये क्या? टाइप 1 है, टाइप 1 है, ठीक है ना, टाइप 1 है। मान लीजिए कोई नंबर है, उसको हम लोग एक्स से डिवाइड करेंगे। नंबर एन क्या है? मान लीजिए जैसे कि क्वेश्चन को बताया तो 3 पर पावर 380 डिवाइड बाई 143, तो ये एन हो गया, ठीक है ना। ये एन, इसको हम एन मान लिए, इसको क्या मान लिए? एक्स मान लिए। समझ गए आप लोग? इसको अगर इस तरह का क्वेश्चन रहेगा, बड़ा रहेगा, नीचे में बड़ा संख्या से डिवाइड देना रहेगा, तो हम लोग इसको कैसे तुरंत सॉल्व करेंगे? इसके माध्यम से, एलसीएम रिमाइंडर थ्योरम के माध्यम से, यानी कि चेनिस रिमाइंडर थ्योरम के माध्यम से ना। चलिए इसको सबसे पहले जिस संख्या से हम लोग भाग देंगे उसको प्राइम फैक्टर में तोड़ेंगे। जिस संख्या से हम लोग भाग देंगे उस संख्या को पहले प्राइम फैक्टर में तोड़ेंगे। मान लीजिए जिसका प्राइम फैक्टर 3 टुकड़ा हो गया, ए बी सी ना। मान लीजिए जिसका प्राइम फैक्टर 3 टुकड़ा हो गया, जो होगा 1 टुकड़ा, 2 टुकड़ा, 3 टुकड़ा। 1 टुकड़ा क्या होगा? 1 टुकड़ा तो खुद ही प्राइम नंबर होता है ना। 2 टुकड़ा, 3 टुकड़ा जो होगा उतना टुकड़ा हम लोग तोड़ेंगे। उस तोड़ने के बाद सबको बारी बारी से भाग देंगे, इस तरह इस संख्या से भाग देंगे। मान लीजिए एन को एक बार ए से डिवाइड करेंगे, फिर से मान लीजिए इसका रिमाइंडर आर आ गया, एन को एक बार हम लोग ए से डिवाइड करेंगे। जो प्राइम फैक्टर में तोड़ेंगे उसको हम लोग बारी बारी से भाग देंगे, एक एक करके भाग देंगे। तो जितना टूटेगा, चाहे 2 या 3, 4, जितना टूटे सबको एक एक करके वो एन से, जो जिस संख्या से हम लोग भाग देना होगा उस संख्या से भाग देंगे। मान लीजिए एन को हम लोग एक बार ए से भाग दिया तो रिमाइंडर वो आर आया। इसी प्रकार मान लीजिए दूसरा बी को एन से भाग देंगे, एन को बी से भाग देंगे, तो इसका रिमाइंडर मान लीजिए इसका भी आर आ गया। मान लीजिए आ गया, नहीं आएगा तो भी वो टाइप 2 है, टाइप 3 है, उसमें सीखेंगे। अगर सेम रिमाइंडर आ जाता है, मान लीजिए एन को फिर से सी से भाग देंगे, एक एक करके। एन को एक बार ए से भाग देंगे, एन को एक बार बी से भाग देंगे, एन को एक बार सी से भाग देंगे, तो तीनों बार मान लीजिए रिमाइंडर आर ही आ गया, यानी कि तीनों बार रिमाइंडर सेम आ गया, तो इसका रिमाइंडर आर ही हो जाएगा, इसका रिमाइंडर आर ही हो जाएगा। समझ रहे हैं ना? चलिए क्वेश्चन को थ्रू हम लोग समझते हैं। जब तीनों बार रिमाइंडर आर हो जाता है तो इसका रिमाइंडर आर हो जाता है। यही एलसीएम रिमाइंडर थ्योरम, चेनिस रिमाइंडर थ्योरम का कहना है। चलिए थोड़ा छोटा क्वेश्चन ले लेते हैं, ठीक ना। जैसे कि 3 पर पावर 481 डिवाइड बाई 35, इसको हम लोग छोटा क्वेश्चन लिए। आप लोग आप बोलिएगा कि हाँ बड़ा बोले तो बड़ा भी बनेगा, ठीक है ना। समझाने के लिए छोटा ले लेते हैं, क्या कि वीडियो भी बड़ा हो जाता है। आप लोग कॉन्सेप्ट को सीखिए, उसके बाद क्वेश्चन हल कीजिएगा। नहीं बनेगा तो कमेंट कीजिएगा, ठीक है। और क्वेश्चन भी हम लोग बताएंगे, लास्ट वीडियो में क्वेश्चन भी बताएंगे, ठीक है। मान लीजिए इसको हम लोग करेंगे तो उसको क्या करेंगे? पहले प्राइम फैक्टर में तोड़ेंगे। पहले क्या करेंगे? प्राइम फैक्टर में तोड़ेंगे। इसको प्राइम फैक्टर में अगर तोड़िएगा, 35 को तोड़िए प्राइम फैक्टर में, तो कितना में तोड़ेगा? 5 7 35 होता है ना, 5 फिर 7 बार में अब टूटेगा नहीं, सब टूटेगा। तो 5 7 35, तो प्राइम फैक्टर में इसका तोड़े तो 5 गुना 7 आया। 5 7 35 प्राइम फैक्टर में अगर तोड़ेंगे तो 7 और 5 होगा। तो आप लोग हम लोग अब क्या कर देंगे? इस चीज़ को, एन को, मान लीजिए इसको एन माने थे ना, इसको हम लोग बारी बारी से भाग देंगे। यानी कि 3 पर पावर 481 को एक बार 5 से डिवाइड देंगे, एक बार यही 3 पर पावर 481 को कितना से भाग देंगे? 7 से भाग देंगे, ठीक है। चलिए अब देखिए प्राइम फैक्टर में इसको तोड़े इसको, तो इसको हम 5 से डिवाइड देंगे, तो 5 क्या भैया? 5 प्राइम नंबर है, तो इसका टोसेंट कहाँ घूमेगा? P-1 पर टोसेंट घूमेगा। कहाँ घूमेगा? P-1 पर टोसेंट इसका घूमेगा। P-1 पर टोसेंट घूमेगा, तो इसका क्या टोसेंट घूमेगा? 4 पर। इसको हम लोग 4 से डिवाइड देंगे, 4 से डिवाइड दीजिएगा तो रिमाइंडर क्या बचेगा? 1, यानी 3 पर पावर 1। 3 पर पावर 1 3 ही होता है, इसका रिमाइंडर क्या आ गया? 3 ही हो गया। इसका रिमाइंडर 3 ही हो गया। 7 क्या है? 7 भी प्राइम नंबर है, तो प्राइम नंबर का टोसेंट कहाँ घूमता है? इसको हम लोग अब इसमें साइक्लिसिटी रिमाइंडर थ्योरम का प्रयोग करेंगे। किसका? टोसेंट रिमाइंडर थ्योरम का प्रयोग करेंगे, यानी कि साइक्लिसिटी रिमाइंडर थ्योरम का प्रयोग करेंगे। प्राइम नंबर है, प्राइम नंबर का पावर कहाँ रिपीट होता है? P-1 पर होता है, यानी कि एक कम पर होता है। 6 का 5 7 से कम क्या है? 6, यानी P-1 क्या होगा? इसका 6 होगा। 6 पर इसका जो है पावर रिपीट होना स्टार्ट होगा। और इस चीज़ को हम लोग 7 से भाग देंगे तो इसका पावर कहाँ रिपीट होना होगा? स्टार्ट 6 पर होगा। इसको हम लोग 6 से भाग देंगे तो इसका भी रिमाइंडर 1 आएगा। इसको 6 से भाग देंगे तो 1 बचेगा, तो यानी कि 3 पर पावर 1 हुआ। 3 पर पावर 1 3 ही होता है, और 7 से छोटा है, तो यही हो गया आंसर, 3 ही हो गया। समझे ना? चलिए अगला क्वेश्चन लेते हैं, ठीक है।
चलिए इस क्वेश्चन को सॉल्व करते हैं। अगर आपके मन में चलता होगा कि कैसे पता चलेगा कि साइक्लिसिटी रिमाइंडर थ्योरम का प्रयोग करेंगे कि कैंसिलेशन रिमाइंडर थ्योरम का प्रयोग करेंगे कि चेनिस रिमाइंडर थ्योरम या एलसीएम रिमाइंडर थ्योरम का प्रयोग करेंगे, लेकिन हम इस डाउट को क्लियर कर देता है। चेनिस जो है कैंसिलेशन रिमाइंडर थ्योरम का प्रयोग तभी होगा, कैंसिलेशन रिमाइंडर का प्रयोग तभी होगा जब ये दोनों में देखेंगे कुछ कॉमन हो, ये दोनों में कुछ कॉमन हो तब कैंसिलेशन। कि हम लोग को कैसे पता चलेगा कि एलसीएम रिमाइंडर थ्योरम है या फिर साइक्लिसिटी रिमाइंडर थ्योरम का प्रयोग करें या कैंसिलेशन रिमाइंडर थ्योरम का प्रयोग करें। तो इस डाउट को हम क्लियर करते हैं अभी। मान लीजिए कि इसमें अगर कुछ कॉमन दिखाई दे, हम लोग को कुछ कॉमन दिखाई दे, तो कॉमन दिखाई देगा तो सबसे पहले हम लोग क्या करेंगे, कैंसिलेशन रिमाइंडर थ्योरम का प्रयोग करेंगे, यानी कि काटने वाला, जो कि हम लोग ब्रेक करके काटते थे, काट के बगल में लिखते थे और जो होता रिमाइंडर आता था बाद में उससे गुना कर देते थे। अगर दोनों में कुछ कॉमन हो तो हम लोग कैंसिलेशन रिमाइंडर थ्योरम का प्रयोग करेंगे। दोनों में अगर कुछ कॉमन हो तो कैंसिलेशन रिमाइंडर थ्योरम का पहले प्रयोग करेंगे। उसके बाद अगर देखेंगे कि प्राइम नंबर है, अगर प्राइम नंबर है तो टोसन रिमाइंडर थ्योरम का, साइक्लिसिटी रिमाइंडर थ्योरम का प्रयोग करेंगे। अब मान लीजिए नीचे छोटा नंबर है, कोई छोटा नंबर है, इसका टोसेंट छोटा आता है मतलब, और पावर छोटा है, तब लोग डायरेक्ट साइक्लिसिटी रिमाइंडर थ्योरम का प्रयोग करके सॉल्व करेंगे। और मान लीजिए नीचे में बड़ा संख्या आ गया, नीचे में बड़ा नंबर आ गया, पावर भी बड़ा है, तो इसको हम लोग एलसीएम रिमाइंडर थ्योरम का प्रयोग से बनाएंगे। ठीक है, अगर बड़ा क्वेश्चन आ जाए तो एलसीएम रिमाइंडर थ्योरम का प्रयोग करके हम लोग सॉल्व करेंगे। मान लीजिए जैसे कि यहाँ 91 को हम लोग एलसीएम रिमाइंडर थ्योरम का इस चीज़ को अगर सॉल्व करेंगे तो 91 को सबसे पहले क्या करते हैं, प्राइम फैक्टर में तोड़ते हैं। 91 को प्राइम फैक्टर में अगर तोड़ेंगे तो क्या होगा, 91 हम लोग देख रहे हैं कि कोई पहाड़ा में पड़े हैं 9391 ना, 9391, तो इसको हम लोग प्राइम फैक्टर में तोड़े 13 × 7 ना। तो क्या करते हैं, प्राइम फैक्टर में तोड़ के सबको अलग अलग से डिवाइड करते हैं। जैसे कि एक बार इस चीज़ को 7 से डिवाइड करेंगे, यानी कि 9 पर पावर 456 को एक बार 13 से डिवाइड करेंगे, 13, और फिर एक बार 9 पर पावर 456 को एक बार किससे डिवाइड करेंगे, 7 से डिवाइड करेंगे। अब देखिए 13 क्या है, 13 प्राइम नंबर है, 13 क्या है, प्राइम नंबर है। टोसेंट मेथड में लगाएंगे, साइक्लिसिटी रिमाइंडर थ्योरम लगाएंगे, इसका पावर जो है कितना पर रिपीट होना स्टार्ट होगा, तो p-1 पर, क्योंकि ये प्राइम नंबर है तो p-1 क्या होगा, 12। और इसको आप 12 से डिवाइड दीजिएगा, और इस चीज़ को अगर 12 से आप डिवाइड दीजिएगा, इसको पावर को 12 से डिवाइड दीजिएगा तो पूरा कट जाएगा, मतलब साइकिल पूरा रिपीट हो जाएगा। और साइकिल पूरा रिपीट होने का मतलब रिमाइंडर 1, जब साइकिल पूरा रिपीट हो जाता है तो रिमाइंडर 1 होता है, ठीक ना। तो जब रिमाइंडर 1 आ जाता है फिर से साइकिल रिपीट होना स्टार्ट हो जाता है। तो यहाँ देख रहे हैं कि पूरा कट गया मतलब साइकिल पूरा रिपीट हो गया। जब साइकिल पूरा रिपीट हो गया तो रिमाइंडर क्या होगा, 1 होगा, रिमाइंडर क्या होगा, 1 होगा। इसका जो है 7 क्या प्राइम नंबर है, तो 7 का टोसेंट कहाँ होगा, 7 से अगर इस चीज़ को भाग देंगे तो कहाँ पर रिपीट होना स्टार्ट होगा साइकिल, तो पावर p-1 पर 6 पर, जिसे 6 आएगा, पावर 6 आएगा तो 6 पर जो है 1 रिमाइंडर होगा, और 1 होकर के फिर से साइकिल रिपीट होना स्टार्ट हो जाएगा। इसको अगर हम लोग 6 से डिवाइड देंगे तो पूरा ये भी काट रहा है, देखिए अगर डिवाइड देंगे पूरा कट रहा है। पूरा कटने का मतलब साइकिल पूरा रिपीट हो गया, पूरा रिपीट साइकिल होने का मतलब रिमाइंडर 1, इसका रिमाइंडर 1 आ गया। तो दोनों का सेम बराबर है, रिमाइंडर दोनों का क्या सेम है, तो रिमाइंडर सेम होने पर यही आंसर हो जाता है, इसका आंसर हो जाएगा 1। समझ गए आप, इस चीज़ को आसानी से सॉल्व कर लेंगे। ठीक है, एक क्वेश्चन हम देते हैं आप लोगों को, ये बनाइएगा, नहीं बनेगा तो कमेंट कीजिएगा, हम क्वेश्चन को सॉल्व करके कमेंट बॉक्स में डाल देंगे। मान लीजिए 2 पर पावर है 1441, इसको हम लोग डिवाइड देंगे 223 से, तो इसका रिमाइंडर क्या होगा, टाइप 1 से ही बनेगा साइक्लिसिटी चेनिस रिमाइंडर थ्योरम से। इसको आप लोग इसी तरह सॉल्व कीजिए। अगर सॉल्व नहीं कर पाते हैं तो कमेंट बॉक्स में कमेंट कीजिएगा, और सॉल्व कर पाते हैं तो भी आंसर दीजिएगा। ठीक है, चलिए चलते हैं टाइप 2 पर। चलिए एलसीएम रिमाइंडर थ्योरम यानी कि चेनिस रिमाइंडर थ्योरम का टाइप 2 को समझते हैं। मान लीजिए कोई नंबर है, ठीक है ना, जैसे जिस प्रकार टाइप 1 में पढ़े थे, और इससे हम लोग भाग दे रहे हैं, तो इसको पहले क्या करेंगे, प्राइम फैक्टर में तोड़ेंगे। प्राइम फैक्टर में अगर तोड़े तो इसका समझिए कि a × b × c आया, मतलब प्राइम फैक्टर 3 टुकड़ा में टूटा। ठीक है ना, प्राइम फैक्टर 3 टुकड़ा में टूटता है तो हम लोग फिर से बारी करके भाग देते हैं। इसको n को a से भाग दिए, n को a से डिवाइड दिए, मान लीजिए रिमाइंडर r1 आया।
ठीक है। और फिर एन को बी से भाग देंगे तो मान लीजिए रिमाइंडर R2 आया, और फिर एन को सी से भाग देंगे तो मान लीजिए रिमाइंडर R3 आया। मतलब तीनों का रिमाइंडर अलग अलग आया, तीनों का रिमाइंडर अलग अलग आया। अगर तीनों का रिमाइंडर अलग अलग आ जाएगा तो हम लोग सोचेंगे कि टाइप 2 है, समझे ना। तीनों का अगर रिमाइंडर अलग अलग आ जाएगा टाइप 2 है, और सेम आए तो टाइप 1 है। समझ रहे हैं आप लोग, इस चीज़ को पहचानने सीख रहे हैं, ठीक है ना। अगर टाइप अलग अलग रिमाइंडर आए तो टाइप 2। अब अलग अलग रिमाइंडर आ जाएगा तो हम लोग उसको कैसे सॉल्व करेंगे, तो हम लोग निकालेंगे कॉमन रिमाइंडर क्या होता है कि एक को हम लोग R1 से घटाएंगे, एक को R1 से घटाएंगे, एक को किससे घटाएंगे R1 को, सॉरी बीच में बराबर है, बीच में क्या है बराबर है, ठीक है। एक को हम लोग R1 से घटाएंगे, बीच में बराबर था, जैसे कि a माइनस R1 बराबर a माइनस R2 बराबर b माइनस R2 बराबर c माइनस R3। मान लीजिए हम लोग इसको इससे घटाएं और इसको इससे घटाएं, b को R2 से घटाएं और c को R3 से घटाएं, और तीनों बराबर हो जाए। a को R1 से घटाएंगे, b को R2 से घटाएंगे, इसको इससे घटाएंगे, c को R3 से घटाएंगे, और तीनों का रिमाइंडर बराबर आ जाएगा। जो रिमाइंडर तीनों का बराबर आएगा वही रिमाइंडर होगा। जो रिमाइंडर तीनों का बराबर आएगा, मान लीजिए तीनों का रिमाइंडर क्या आ गया, तो इसका जो है वो क्या हो जाएगा, इसका जो है रिमाइंडर क्या होगा, इसका रिमाइंडर होता है, तो अगर किया जाएगा रिमाइंडर तो ये पूरा का LCM, ये पूरा का LCM मतलब LCM ऑफ A इंटू बी इंटू सी, मतलब A B और C का LCM, सो A मतलब A और B का LCM, A B C का LCM। मतलब देखिए तो प्राइम फैक्टर है तो इसका LCM इसका गुना ही होगा। ये प्राइम फैक्टर है, जिसका LCM क्या होगा, इसका गुना ही होगा। तो हम लोग कैसे इसका मतलब रिमाइंडर निकालेंगे, अगर तीनों का बराबर हो जाएगा, तीनों का कॉमन फैक्टर बराबर हो जाएगा, तीनों का मान लीजिए कॉमन फैक्टर के बराबर हो गया, तीनों का प्राइम कॉमन रिमाइंडर बराबर हो जाता है, तो हम लोग कैसे इसको सॉल्व करते हैं, LCM लेते हैं। किसका LCM लेते हैं, जिसको प्राइम फैक्टर में तोड़े। A B और C का LCM निकालते हैं, A और B और C का LCM निकाल के जो क्या आता है, जो बराबर आता है उसको घटा देते हैं, वही हो जाता है रिमाइंडर, ठीक ना, वही इसका आंसर हो जाता है। चलिए क्वेश्चन के द्वारा हम लोग समझते हैं। उम्मीद करते हैं ये चीज़ आप समझ गए होंगे। फिर से समझ लीजिए, मान लीजिए इसको प्राइम फैक्टर में तोड़ेंगे, प्राइम फैक्टर में तोड़ के x को प्राइम फैक्टर में तोड़ के अलग अलग से डिवाइड करेंगे, अलग अलग से डिवाइड करें किया तो मान लीजिए इसका रिमाइंडर R1 R2 R3 आ गया, R3 R1 R2 मतलब अलग अलग रिमाइंडर आ जाने पर कॉमन रिमाइंडर थ्योरम निकालेंगे। कॉमन रिमाइंडर थ्योरम कैसे निकालेंगे, A को R1 से घटाएंगे, B को R2 से घटाएंगे, C को R3 से घटाएंगे, तीनों को घटा करके मान लीजिए तीनों बराबर हो गया, के बराबर हो गया, तीनों बराबर हो जाने के बाद A और B और C जिसका प्राइम फैक्टर में तोड़े, प्राइम फैक्टर का LCM निकालेंगे, और वो LCM से के का मान जो होगा वो घटा देंगे, वही इसका रिमाइंडर हो जाएगा। चलिए क्वेश्चन पर चलते हैं। चलिए क्वेश्चन के थ्रू हम लोग टाइप 2 को समझने का प्रयास करते हैं, ठीक है। 51 को अगर प्राइम फैक्टर में तोड़ेंगे 6351 होता है, 6351 होता है, और इसको हम लोग क्या करेंगे, बारी बारी से डिवाइड करेंगे। मानिए 3 पर पावर x जो है इसको 13 से एक बार डिवाइड करेंगे, और 3 पर पावर x को एक बार 7 से डिवाइड करेंगे ना, दोनों से डिवाइड करेंगे एक बार। तो डिवाइड करने पर मान लीजिए इसका रिमाइंडर R1 आ गया, इसका रिमाइंडर R2 आ गया, अलग अलग आ गया। मान लीजिए रिमाइंडर अलग अलग आ गया, तो हम लोग क्या निकालते हैं, कॉमन रिमाइंडर निकालते हैं। क्या निकालते हैं, कॉमन रिमाइंडर निकालते हैं। कॉमन रिमाइंडर कैसे निकलता है, तो ये इसको इससे घटाएं और इसको इससे घटाएं। मान लीजिए इसको R1 से घटाएंगे तो रिमाइंडर 11 आ गया, सॉरी मान लीजिए कि 11 नहीं, मान लीजिए अगर इसको इससे भाग दिया तो 11 रिमाइंडर आया, और इसको इससे भाग दिया तो रिमाइंडर आ गया आपका अगर इसको इससे भाग देते हैं तो रिमाइंडर 5 आ गया, ठीक ना। मान लीजिए सपोज कि अगर इससे इसको भाग दिया तो 11 रिमाइंडर आ गया, इसको इससे भाग दिया तो 5 रिमाइंडर आ गया, ठीक है। तो 5 रिमाइंडर आ गया, तो अलग अलग रिमाइंडर आ गया। जब अलग अलग रिमाइंडर आता है तो टाइप 2 हो जाता है। तो इसको घटाएंगे तो क्या आएगा 2, इससे इसको घटाएंगे तो क्या आएगा 2 आएगा, यानी कि कॉमन रिमाइंडर दोनों का बराबर आ रहा है। तो कॉमन रिमाइंडर दोनों का जब बराबर आ जाएगा तो हम लोग कॉमन रिमाइंडर क्या हो गया उसका 13 माइनस R1 ना बराबर 7 माइनस R2। इसका कॉमन रिमाइंडर क्या आ गया, के बराबर कॉमन रिमाइंडर 2 आ गया ना, कॉमन रिमाइंडर 2 आ गया, के बराबर 2 हो गया। तो 2 हो जाता है कॉमन रिमाइंडर। कॉमन रिमाइंडर जब 2 हो जाता है
तो हम लोग क्या करते हैं, इसका एलसीएम लेते हैं, इसका एलसीएम निकालते हैं, इसका एलसीएम से घटाते हैं। अगर इसका एलसीएम निकालिएगा तो इसका एलसीएम 91 नहीं होगा। इसका एलसीएम प्राइम नंबर का एलसीएम क्या होता है, प्राइम नंबर का, इसका अगर हम लोग 13 और 12 का 17 का एलसीएम निकालिएगा तो इसका एलसीएम प्राइम नंबर खुद ही है, तो इसका गुना ही हो जाता है एलसीएम। इसका क्या होता है, गुना ही एलसीएम हो जाता है। तो ये दोनों को गुना करेंगे, 91 होगा, 91 में 2 घटाएंगे, कॉमन फैक्टर जो है के का मान 2 हुआ, तो के अगर उसमें घटा देंगे 91 माइनस के ना, और के घटा देंगे तो क्या आएगा इसका रिमाइंडर जो आएगा 89। हाँ 89 आएगा, तो 89 इसका आंसर हो जाएगा। ठीक है ना, समझ गए आप इस चीज़ को। चलिए क्वेश्चन ले लेते हैं। देखिए इसको हम लोग जब सॉल्व करेंगे तो पता कैसे चलेगा कि कैंसिलेशन रिमाइंडर थ्योरम है कि टोटल रिमाइंडर थ्योरम है कि एलसीएम रिमाइंडर थ्योरम है। तो पता करने के लिए पहले देखेंगे कि दोनों में कुछ कॉमन आ रहा है, दोनों में नहीं आ रहा, कुछ कॉमन भी नहीं आ रहा। टोटल रिमाइंडर थ्योरम में जब जाएंगे तो टोटल इसका बड़ा आ जाएगा ना, इसको अगर टोटल निकालेंगे तो ये खुद टोटल बड़ा आ जाएगा, पावर भी बड़ा है, तो थोड़ा मुश्किल हो जाएगा। चलिए एलसीएम रिमाइंडर थ्योरम में जाएंगे। एलसीएम रिमाइंडर थ्योरम में देखेंगे टाइप 1 है कि टाइप 2 है, तो टाइप 1 टाइप 2 कब पता चलेगा, जब सॉल्व करेंगे। अगर रिमाइंडर सेम आ जाता है तो टाइप 1, नहीं आता है तो टाइप 2। तो इसको प्राइम फैक्टर में पहले तोड़ेंगे, तो 221 का प्राइम नंबर होता है 13 × 17। आप लोग इसको धीरे धीरे सीख जाइएगा, नहीं तो हम वीडियो नंबर इसके अगले वीडियो में समझाएंगे इस चीज़ को, प्राइम नंबर में कैसे तोड़ेंगे। ठीक ना, थोड़ा हिंट्स दे देंगे। 13 × 17 हुआ, इसका प्राइम नंबर में आप क्या करेंगे, एक बार 21 पर पावर 600 962 को हम लोग 13 से डिवाइड करेंगे ना, और एक बार 21 पर पावर 962 को हम लोग 17 से डिवाइड करेंगे। अब 13 क्या प्राइम नंबर है, 13 प्राइम नंबर है, इसका टोटल कहाँ पर जाएगा, 12 पर जाएगा। इसको हम लोग 12 से अगर भाग दीजिएगा तो इसका 960 तक एग्जैक्ट डिवाइड हो रहा है, तो बचा क्या 2, यानी कि 21 पर पावर 2 डिवाइड बाय 13 ना, 21 पर पावर 2 डिवाइड बाय 13। तो अब इसको हम लोग भाग देंगे तो 13 26, 13 दूनी 26 ना, तो कितना बड़ा 26 से कितना छोटा, 5 छोटा है, तो माइनस में 5 रिमाइंडर आया। और जब माइनस में आता है, माइनस पर पावर प्लस, माइनस पर पावर सम संख्या रहता है तो प्लस हो जाता है, माइनस पर पावर सम संख्या रहता है तो प्लस हो जाता है। 5 पर पावर 2 है, तो इसका क्या होगा, 5 पर पावर 2 तो 25 होगा। किस में होगा, प्लस में या माइनस में, प्लस में होगा, क्योंकि पावर जो है सम संख्या है, 2 क्या है सम संख्या, तो माइनस माइनस कट जाएगा तो 25 होगा। और 25 इससे 13 से क्या है, बड़ा है, तो फिर से भाग जाएगा। जब फिर से भाग जाएगा तो हम लोग इसको फिर से भाग देंगे, तो कितना बचेगा, 12 का 12 ना, 13 का 13, बचा क्या 12 बचा रिमाइंडर, इसका रिमाइंडर 12 बचा। अब इसको हम लोग डिवाइड देंगे तो 17 का टोटल कहाँ जाएगा, 16 पर, 17 का टोटल कहाँ जाएगा, 16 पर जाएगा ना। इसको अगर हम लोग डिवाइड देते हैं 16 से, इसको अगर भाग देंगे तो इसका जो है रिमाइंडर ये भी जो है 960 एग्जैक्ट डिवाइड हो रहा है, 16 से 960 एग्जैक्ट डिवाइड हो रहा है। बचा क्या 21 पर पावर 2 बचा ना, 21 पर पावर 2 बचा। अब इसको हम लोग फिर से 17 से भाग देंगे क्योंकि बड़ा आ गया ना, 21 पर पावर 2 बचा, उसको फिर से 17 से भाग देंगे तो 17 का 17 ना, तो बचा क्या 4 बचा, प्लस में 4 बचा। तो 4 पर पावर 2 क्या होता है, 4 पर पावर 2 होता है 16, और 16 जो है 17 से छोटा, यही रिमाइंडर हो गया। रिमाइंडर हम लोग देख रहे हैं कि अलग अलग आ गया, रिमाइंडर डिफरेंट आ गया। रिमाइंडर डिफरेंट आने के बाद हम लोग कॉमन रिमाइंडर निकालते हैं, कॉमन रिमाइंडर निकालते हैं। कॉमन रिमाइंडर कैसे निकालते हैं, एक बार इसको हम लोग 13 को इससे घटाएंगे, तो 13 को 12 से घटाइएगा तो रिमाइंडर क्या आएगा, 1 आएगा ना। इससे इसको अगर घटाएंगे तो मान लीजिए क्या इसका होता है, 13 को अगर 12 से घटाइए और एक बार घटाइए किससे, 17 को 16 से घटाइए ना, 17 को 16 से घटाइए तो इसका भी 1 आएगा, इसका भी 1 आएगा, यानी कि के का मान 1 आ गया। तो इसको हम लोग इसका रिमाइंडर कैसे निकालते हैं, ये दोनों का एलसीएम क्या होगा, 221 ही होगा एलसीएम। 221 में के घटा देंगे, के का मान क्या है, 1 है। के का मान क्या निकला, ये दोनों को घटा दिया कि ना निकला, तो 221 में 1 घटाएंगे तो क्या बचेगा 220, तो इसका रिमाइंडर जो है 220 होगा। इसका रिमाइंडर क्या होगा, 220 होगा। चलिए चलते हैं टाइप 2 पर, टाइप 3 पर। देखिए इस तरह का क्वेश्चन पूछता नहीं है, लेकिन फिर भी हम बताते हैं आप लोगों को। टाइप 3 क्या कहता है कि मान लीजिए कोई नंबर है, इसको हम लोग प्राइम फैक्टर में तोड़े,
एन को हम लोग कोई नंबर है कुछ पावर पर है, इनको हम लोग प्राइम फैक्टर में तोड़े एक्स को तो 3 टुकड़ा में टूटा, तो तीनों टुकड़ा में जो है रिमाइंडर सेम नहीं आया। रिमाइंडर सेम नहीं आया, एक तो रिमाइंडर सेम नहीं आया तो हम लोग क्या सोचेंगे टाइप 2 है, लेकिन रिमाइंडर सेम नहीं आता तो कॉमन फैक्टर निकालेंगे, कॉमन रिमाइंडर निकालेंगे, तो कॉमन रिमाइंडर भी सेम नहीं आया। कॉमन रिमाइंडर अगर निकालेंगे तो मान लीजिए कॉमन रिमाइंडर भी सेम नहीं आता है, तब इसका हम लोग रिमाइंडर इस तरीका से निकालते हैं। आर रिमाइंडर निकालते हैं ए इंटू एक्स प्लस R1 बराबर बी वाई इंटू R2 सी बराबर सी जेड इंटू R2 R3। मतलब हम लोग को एक्स वाई और जेड का वैल्यू निकालना होगा। ए क्या है, ए तो यही है एक्स, हम लोग रिमाइंडर R1 तो पता ही होगा, एक्स नहीं पता होगा तो एक्स का वैल्यू हम लोग को निकालना होगा। वाई जो है वाई बी जो है बी तो दिया हुआ है, R2 दिया हुआ, वाई नहीं दिया हुआ, वाई निकालना है। सी तो दिया हुआ है, R3 तो दिया हुआ होगा यहाँ पर, लेकिन जेड नहीं दिया होगा। हम लोग को एक्स वाई जेड का वैल्यू निकालना होगा। यही निकालने के लिए हम लोग को बहुत मुश्किल लग जाता है, इसलिए ये क्वेश्चन बहुत हार्ड लेवल में दिया जाता है, रेलवे में नहीं पूछता है, लेकिन फिर भी आप लोग समझ जाइए, ठीक है। जैसे कि मान लीजिए एन को हम लोग ए से भाग देंगे तो एन को क्या होता है, यही तो होता है, ए से जिससे भाग दे रहे हैं वो यहाँ होता है, और एन को भाग देंगे। मान लीजिए इसका भागफल एक्स आया, भागफल एक्स आया, रिमाइंडर आ गया R1, तो ये क्या हुआ, ये हुआ भाजक, ये हुआ भाज, ये हुआ भागफल, ये हुआ शेषफल। तो क्या हुआ, ये भाजक गुना भागफल प्लस शेष ना, प्लस शेषफल, भाजक गुना भागफल प्लस शेषफल, भाजक गुना भागफल प्लस शेषफल, बीच में बराबर है। तो यही ना हुआ, एक्स क्या है, भाजक भागफल है, एक्स वाई जेड भागफल है, हम लोग को भागफल ही निकालना है। इसको ये अगर हम लोग निकाल लेंगे और ये पुट कर देंगे तो तीनों के बराबर जो होगा, तीनों के बराबर निकाल के कॉमन देखेंगे किससे क्या बराबर होगा, एक्स वाई जेड का वैल्यू निकाल लेंगे, वही रिमाइंडर हो जाएगा, ठीक है ना। चलिए क्वेश्चन के थ्रू हम लोग समझते हैं इस चीज़ को, ठीक है। चलिए जैसे कि